क्या तुमने कभी सोचा तार पर बैठे हुए इन पक्षियों को करंट क्यों नहीं लगता? तो देखो, अगर मैं तुमसे कहूँ मैंने इन दोनों ग्लासों में बराबर पानी भरा है और इसके बीच में पाइप लगा दिया, तो अब तुम भी जानते हो कि पानी इधर से उधर कहीं नहीं जाएगा, क्योंकि दोनों साइड का पानी बराबर है। पर जैसे ही किसी ग्लास में पानी बढ़ाया जाएगा तो वो अपने आप दूसरी साइड चला जाएगा बैलेंस होने के लिए, और इसी तरह करंट चलता है। तुम सोचो किसी इंसान को करंट कब लगता है? जब वो जमीन और तार दोनों के टच में होता है। तो अब इधर तार में तो भर भर के करंट है, पर जमीन में नहीं है, तो करंट को रास्ता मिल जाता है ज्यादा वाली जगह से कम वाली जगह जाने का। पर पक्षी क्योंकि अपने दोनों पाँव तार पर ही टिका कर रखते हैं, तो करंट को पता चल जाता है कि मुझे घूमकर तो वापस तार में ही आना है, तो मैं इतना घूम के क्यों जाऊँ, सीधा सीधा निकल लेता हूँ, क्योंकि करंट हमेशा आसान रास्ता चुनता है चलने के लिए।